हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो एक हमारे पास 4 चैनल का एम्पलीफायर आया हुआ था, देख सकते हैं आप। इस एम्पलीफायर की क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। इसमें क्या है कि ये 4 चैनल एम्पलीफायर है, तो इसके 2 चैनल पे आउटपुट आ रहा था और एक चैनल जो है हमारा नंबर 3 और नंबर 4 का, उस पर सिग्नल नहीं आ रहे थे, आउटपुट नहीं आ रहे थे। तो सब कुछ चेक करने के बाद पता चला तो इसमें सही कंपोनेंट्स वगैरह सब कुछ ओके थे। सिर्फ इसमें प्रॉब्लम जो था वो स्विच पे था, अपना जो लो पास फिल्टर का स्विच आता है यहाँ पे, ये देख सकते हैं यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये जो अपना सिलेक्टर होता है लो पास फिल्टर का, वो उसमें क्या है कि धूल मिट्टी जमने की वजह से वो उसके जो ट्रैक्स है वो ठीक तरह से काम नहीं कर रहे थे। इस वजह से इस पर एक चैनल नंबर 3 और 4 पे अपना आउटपुट नहीं आ रहा था। तो उसको ठीक तरह से साफ़ करने के बाद अब इस पर सिग्नल आ चुके हैं। तो अब कस्टमर के लिए गाड़ी में लगाने के लिए रेडी हो चुका है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। इस पर एक फुल वीडियो बनाने वाला हूँ मैं अपने इस पावर सप्लाई पे। इस पर यहाँ पर एक टेम्परेचर प्रोटेक्शन वगैरह सब कुछ है इसमें। और इस सर्किट को मैं अपनी तरफ से बनाने की भी कोशिश करने वाला हूँ। जो अपना डीसी कन्वर्टर इसमें पावर सेक्शन है उसका PDF लेआउट वगैरह सब कुछ मिल जाएगा आपको कुछ दिन में। तो मेरे इस यूट्यूब चैनल पर बने रहे हो। अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।